आपने कभी हाईवे पे गाड़ी चलाते हुए उस ट्रक को देखा है जो एक साइड से झुका हुआ होता है? मुझे वो सीधा दिखता है। मुझे बहुत बड़ा होने के बाद पता चला कि इस देश में तो लड़कों का क्या क्या टेढ़ा है। हाँ, मैं मतलब एक दीवार पे पड़ा, मैंने टेढ़ेपन का इलाज मिलेगा, मैं चला गया। कहता भाई कंधे का नहीं, हम तो के टेढ़ेपन का इलाज है। की बड़ी है मैम, कंधे की नहीं बड़ी किसी को। मेरे पास दो ऑप्शंस थे क्योंकि मैं फेमस हूं। ऑप्शन एक कि मैं अपना रूम जो मुझे मिला है, वो बेड जो मिला है, किसी के साथ शेयर करूं, और ऑप्शन टू कि मुझे किसी के साथ शेयर ना करना पड़े। तो मैं क्या चूज करूंगा सर? ऑप्शन वन। कौन था ये एम्बिशियस? भाई तू हाथ रख ले भाई।